हेलो गाइस, तो आज मेरे पास एक सबवूफर है 5.25 इंची का या फिर 5 इंची मान लो। तो ये बहुत टाइम से मेरे पास है। तो आज इसका जो है एक लॉन्ग टर्म डिटेल रिव्यू, साउंड क्वालिटी कैसा रहता है। जो लोकल टाइप के स्पीकर होते हैं, अगर उनको आप ख़रीदते हो तो 3-4 साल मतलब परफॉर्मेंस कम होता है, कितना कम होता है, कैसा रहता है, वो जो है आज इस वीडियो में आपको देखने को मिलेगा। तो गाइस, ये सैमसोनिक का है। तो सेम कंपनी का कुछ दिन पहले मेरे पास एक होम थिएटर आया था रिपेयर होने के लिए। तो ये वो उसी मतलब वही कंपनी का जो है सबवूफर है। तो इसको बहुत टाइम से जो है यूज़ किया गया है। तो इतने टाइम यूज़ होने के बाद भी क्या इसका परफॉर्मेंस ठीक है या फिर परफॉर्मेंस एकदम ख़त्म हो चुका है, तो वही जो है मैं आपको इस वीडियो में बताने वाला हूँ। तो वीडियो को लाइक, शेयर और चैनल को सब्सक्राइब कर दीजिएगा। इसका साउंड टेस्ट भी करने वाला हूँ पूरा। तो गाइस, ये है सबवूफर। तो देख सकते हो 3 साल रहने के बाद इसकी हालत कुछ इस टाइप का हो गया है। पूरा कलर निकल गया है, जंग लग गया है। तो अभी मैं अगर कोन की बात करूँ तो गाइस, ये पेपर कोन है। और अगर स्पाइडर की मैं बात करूं तो स्पाइडर पूरा फ्लैट स्पाइडर है। स्पाइडर भी सॉफ्ट हो गया है। अभी पहले से ही इतना सॉफ्ट था या फिर टाइम के साथ ये सॉफ्ट हो चुका है, पता नहीं। वैसे इतना सॉफ्ट तो नहीं होता है स्पाइडर, कोई बात नहीं। तो अगर मैग्नेट में आपको दिखाऊं तो देख सकते हो ये 90/70 का मैग्नेट नहीं है गाइस, उससे छोटा है। स्पीकर के हिसाब से मतलब सबवूफर के हिसाब से 5.25 इंची का है। तो उस हिसाब से मैग्नेट थोड़ा सा छोटा है और थोड़ा सा बड़ा होना चाहिए था। तो ये 30 वाट 8 ohms का है। यहाँ पे 8E लिखा हुआ है, देख सकते हो 2019। तो 2019 के हिसाब से देखें तो अभी 2024 चल रहा है। तो बहुत पुराना है गाइस ये सबवूफर। तो इतना पुराना होने के बाद भी इसका परफॉर्मेंस कैसा है, बेस कैसा है, वही मैं आपको दिखाने वाला हूँ। क्योंकि अगर ये आपको कहीं दुकान पे या शॉप पे देखने को मिल जाए तो आपको ये परचेस करना चाहिए कि नहीं, वही चीज़ जो है ये वीडियो अगर आप देखोगे तो आपको मालूम चल जाएगा। तो हेडफोन लगा लीजिए गाइस, अभी इसका साउंड टेस्ट करते हैं। तो यहाँ पे कनेक्शन हो चुका है पूरा एम्पलीफायर के साथ, देख सकते हो। और जो हमारा एम्पलीफायर है वो है क्लास डी ओवर पावर इसके हिसाब से। लेकिन कोई बात नहीं, हमें जो है मतलब जो चीज़ हमें चाहिए वो मिल जाएगा। तो आप लोग जो है हेडफोन लगा लीजिए, करते हैं इसका साउंड टेस्ट। तो अभी इसके साथ जो है इसका टेस्टिंग करते हैं। तो पहले इसको, तो फैन ऑन हो चुका है इसके अंदर का और एक चैनल पे लगाया है मैंने, देख सकते हो। और ये है
तो अभी मोबाइल से जो है एम्पलीफायर को कनेक्ट करता हूँ। वॉल्यूम 0, ट्रेबल 0 कर देते हैं गाइस। तो गाइस ये था इसका बेस टेस्ट, परफॉर्मेंस टेस्ट या जो भी कह लो। तो गाइस इतने सालों बाद भी जो है इसका परफॉर्मेंस बहुत ज़्यादा डाउन नहीं हुआ है। तो अगर आपको मार्केट में ये कहीं पे दिखाई दे जाए, वैसे तो नहीं दिखाई देगा क्योंकि कंपनी जो है सिर्फ अपने होम थिएटर के लिए इनको बनाती है। फिर भी अगर आपको कहीं पे दिखाई दे जाए ये वाला सबवूफर, तो आप जो है इसको परचेज़ कर सकते हो। बहुत ज़्यादा जो है आपको रिग्रेट नहीं होगा कि क्यों इसको मैंने ख़रीद लिया। तो चलिए गाइस, अगर अच्छा लगा होगा, इन्फॉर्मेशन सही लगा होगा तो लाइक, शेयर और सब्सक्राइब ज़रूर से कर देना। तब तक के लिए जय हिंद, जय भारत।